अस्सलाम वालेकुम। कैसे डेकिंग पिजन की मेरे जितने भी मेरे भाई हैं, प्यार भरा सलाम। मैं शायद बोरी आपको मैं मेरे सलेटी कबूतर का शौक करा रहा हूँ भाई। ये सब मादिने हैं, फीमेल है टोटल। इसमें गेरी भी है, लाइट भी है। आप शौक कीजिए भाई, कबूतरी का शौक कीजिए। आप जितने मेरे सब्सक्राइब है वो भाई शौक कीजिए इनका। कमेंट लाइक शेयर कीजिए, आप शौक करें इन कबूतरों का। कैसे है कैसे नहीं है ज़रा बताइए आप। देखिए भाई,